हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। और अभी बजे यहाँ पे दोपहर के 12। टेम्परेचर है कुछ -9 के आसपास, लेकिन फील्स लाइक -15 के आसपास है। और अभी शायद इंडिया में 10:30 बजे होंगे रात के। तो मेरा एक्चुअली अभी लंच टाइम था, तो मैंने सोचा कि मैंने कुछ ऐसा देखा कि मुझे लगा कि आप लोगों के साथ मैं एक बार शेयर करता हूँ। मेरे ऑफिस के बाहर पे ही हूँ मैं अभी भी, जस्ट मैं अभी लंच के लिए जा रहा हूँ। तो मुझे कुछ ऐसा दिखा ऑफिस के बाहर में। वैसे आप समझ गए होंगे थंबनेल देख के। तो मुझे ऐसा दिखा कि मेरे को लगा एक बार आपको दिखाता हूँ पास से। तो चलो, विदाउट एनी वेस्टिंग एनी टाइम, ठंड बहुत ज़्यादा लग रही है ना। और होपफुली आप पूरी सर्दियों मेरे को इसी जैकेट में देखोगे, क्योंकि मेरे पास ये एक ही है, क्योंकि ये बहुत महंगी आती है। और इसकी स्पेशलिटी ये है, ये जो इसमें यहाँ पे आपको कपड़ा दिख रहा है ना। तो मेरी आवाज़ आपको यदि लड़खड़ाई सी हो रही है तो वो सर्दी की वजह से है ना, और कुछ नहीं है। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता और मैं आपको दिखाता हूँ मैं किसके बारे में बात कर रहा था। तो चलो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी के अंदर से। सो गाइज, ये देखो, ये मेरे ऑफिस के बाहर का है जहाँ पे मैंने गाड़ी पार्क की हुई है, पार्किंग से है। तो यहाँ पे ऑफिस के बाहर मेरे जस्ट मतलब ऑफिस की बिल्डिंग के सामने ये लेक है ना, जो आपको एकदम वाइट दिख रहा है। ये एक लेक इधर है छोटी सी, यहाँ पे एक फाउंटेन चलता रहता है, फवारा चलता रहता है। और सेम लेक ऐसे ही, ये रोड है बीच में, उसके दूसरी साइड में, वो शायद आपको इधर से दिखेगी नहीं, वो मैं बाहर से दिखाता हूँ अभी गाड़ी से उतर के। तो ये इतनी ज़्यादा ठंडी है, ये लेक का ये वाइट जो दिख रहा है ना, ये स्नो नहीं है, ये पूरी फ्रीज हो चुकी है ना। तो चलो एक बार मैं बाहर से जाके आप लोगों को दिखाता हूँ ये लेक कैसी दिख रही है अभी। और मैं आप लोगों को साइड में भी पहले फोटो डाल के दिखाता हूँ कि ये नॉर्मल गर्मियों में कैसी दिखती है ना। फिर आपको दिखाता हूँ मैं कि अभी देखो इसका क्या हाल हुआ है। चलो, अभी आ गया हूँ मैं गाड़ी से बाहर, और सर्दी बहुत ज़्यादा है। और ये जो फ्रीज हुई है ना, अभी ये इसलिए हुई है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन है और सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। और थोड़ी वाइट जो आपको दिख रही है ना, ये थोड़ी ज़्यादा इसलिए है क्योंकि थोड़ा हल्का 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 स्नो भी गिर रहा है। तो वो एक हल्की बहुत बारीक सी लेयर हो गई है अभी उसके ऊपर, तो इसलिए अभी वो थोड़ी वाइट इसलिए दिख रही है। और सेम लेक ऐसे राइट साइड में भी है, रोड के उस साइड में, शायद आपको नहीं दिखी होगी अच्छे से। तो मैं एक साइड की दिखा रहा हूँ अभी, सेम साइड ऐसी है, बीच में रोड है और दोनों साइड ये लेक है। तो देखो भैया, और चलो एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये देखो, मेरा कार जो है ना वो फ्रीजर बन चुका है अभी। ये इसमें बोतल में देखो बर्फ़ बन गया है, और ये पता कार के अंदर रखे रखे ही बना है इसमें ये बर्फ़। ये देखो, भाई पूरा पूरा जम चुका है इसको, यानी कि मैं इसको पूरा से प्रेस भी कर रहा हूँ ना तो भी इसमें कुछ नहीं हो रहा। ये देखो, आपको शायद दिखेगा, ये देखो, है ना, ये देखो, दिख रहा है क्या भाई साहब। पूरा पूरा एकदम फ्रीजर बन चुकी है अपनी कार। एकदम गंदी वाली। तो भाई किसी को यदि बर्फ़ जमवाना हो ना तो मैं जमा के दे सकता हूँ अपनी गाड़ी में बर्फ़, है ना। और ये पता क्यों हो रहा है ऐसा? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि ठंडी इतनी ज़्यादा है और गाड़ी बाहर खड़ी हुई रहती है। तो इसमें भी देखो, ये देखो, आपको अभी शायद आपको क्लियर अच्छे से दिखेगा जब मैं बोल रहा हूँ पूरा। ये देखो, हाँ दिखा क्या? ये रहा। इसमें थोड़ा कम है क्योंकि इसको थोड़ा सा और टाइम चाहिए, लेकिन दूसरी वाली में इतना अच्छा है ना, उसमें मस्त वाला जम गया एकदम बर्फ़, है ना। हाँ तो भैया, किसी को भी यदि बर्फ जमवाना हो ना फ्रिज में, मेरी में आइसक्रीम वगैरह मेरी कार में, तो मैं आप लोगों को सबको जमा के दे सकता हूँ, ठीक है। तो सिर्फ आप मेरे को भेज दो दूध और मैं बाकी जमा के देता हूँ आप लोगों की आइसक्रीम, पानी वानी सब कुछ आपको बर्फ। अभी मैं चलता हूँ घर पे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है, एकदम छोटी सी क्यूट सी वीडियो मैंने बनाई है आप लोगों को सिर्फ दिखाने के लिए, क्योंकि ये चैनल का उद्देश्य ही यही है कि आप लोगों को अमेरिका घुमाने का है। जो भी मैं नई चीज़ देखता रहूँगा मैं ऐसे ही दिखाता रहूँगा। तो यदि आपने वीडियो यहाँ तक देख ली है तो डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, और कमेंट में बताना कि वीडियो कैसी लगी। क्या अच्छा लगा आपको? पानी अच्छा लगा, बर्फ़ अच्छा लगा, या फिर लेक अच्छी लगी है? क्या अच्छा लगा है? और आप क्या देखना पसंद करते हो वो भी आप मेरे को सजेशन बोल सकते हो, और कोई कंप्लेंट है आप कमेंट में बोल सकते हो। सो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, और टेक केयर योरसेल्फ। बाय।